आप सभी बहुत सारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स यूज़ करते होंगे, जैसे फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर और भी बहुत सारे। लेकिन अगर मैं आपसे पूछूं कि ट्विटर के लोगों पर ये पक्षी कौन सा है, तो आप में से ज़्यादातर लोग कहेंगे कि चिड़िया। लेकिन अगर आप भी ऐसा सोचते हैं कि ये पक्षी चिड़िया है, तो आप गलत सोचते हैं। ये पक्षी चिड़िया नहीं है। इस पक्षी का नाम है लेरी। और इससे पहले ट्विटर पर टी अक्षर था लेरी की जगह पर। ट्विटर का मतलब है चिड़िया की चहचहाट। ट्विटर का ये फैक्ट जानकर आपको कैसा लगा, कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें। और ऐसे ही अमेजिंग वीडियोस देखते रहने के लिए यूट्यूब पे हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।